आप भी हर 5 मिनट में अपनी नेक को क्रैक करते हो, तो ये सुनो। नेक रिलीज़ करने से जो पॉपअप साउंड आती है, उसका मतलब होता है कि आपके जॉइंट्स के अंदर गैस बबल फॉर्मेशन हो गया है और वो गैस बबल्स रिलीज़ हो रहे हैं। और अगर आपको बहुत ही ज़्यादा क्रैक करने की ज़रूरत पड़ती है अपनी नेक को, तो इसका मतलब है कि आपकी मसल्स काफ़ी टाइटनेस में है, जॉइंट्स आपके काफ़ी ज़्यादा स्टिफनेस में। सिर्फ नेक क्रैक करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। बेटर है कि आप कुछ स्ट्रेचेस करें और अपना असेसमेंट कराएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करो उसकी जगह। थैंक यू।